डाइट रबड़ी बनाने के लिए सबसे पहले आप मखाने को ड्राई रोस्ट कर लीजिए। फिर वो ड्राई रोस्ट हो जाएंगे तो आसानी से टूट जाएंगे। उसके बाद आप उसमें पम्पकिन सीड, थोड़ा सा कैश्यू, पिस्ता और जो चाहे अपने मन चाहे आप सीड डाल सकते हैं। मीठे के लिए हम खजूर डालेंगे, थोड़ा सा केसर डालेंगे और दूध डाल के इसे मिक्स कर लीजिए। फिर एक मिक्सर ग्राइंडर में इसे अच्छे से पीस लीजिए। थोड़ा सा आप उसमें प्रोटीन पाउडर और स्वीट पोटैटो डाल के इस तरीके से पीस लीजिए और हमारी रबड़ी तैयार है। थैंक यू सो मच।